लगी है लाइबा मेरे बैग की अनबॉक्सिंग, मेरी यूनिवर्सिटी बैग की। पहले मेरा बैग तो दिखाओ प्यारा सा। और भी निकलना है गंदपाड़। ठीक है, मैंने पता लेट्स स्टार्ट। ये लो शेपर निकलना। ये देखो मेरा शक बिल्कुल सही। खाते पीते हैं ना। हो। और ये क्या है तुम्हारा टेस्ट? ये क्या जीरो? मैं रोज एक पेज मांग लड़कियों से, रोज एक पेज मांग के लिख के। ओह माय गॉड, हो जीरो कहाँ है, कमी थोड़ी ना हो। ये इसका आधार कार्ड है, ये इसका आईडी कार्ड है, स्टूडेंट आईडी कार्ड। और ये है इसका आधार कार्ड, ये इसके अब्बा जी का आधार कार्ड। अब्बा जी का है, हाँ कभी। और ये है इसके कानों वाले वो कानों वाले वो। ओहो, ये काम की चीज़ निकली है, माला माल जिसने डाका डाला वो आ जाए। फिर हम देखते हैं, ये इसकी टिकट है। ओह माय गॉड, तुम बस में सफ़र करके आई? तो हो मैं प्राइवेट जेट लवा। ये क्या है? ओह माय गॉड, इसमें जहर की गोलियां रखी हुई है। जब भी इसको गुस्सा आता है एक जहर की गोली खा लेती है, लेकिन इसको फिर भी कुछ नहीं होता। फिर मेरे सर पे सवार हो जाती है आके। ये इसमें गुमशुदा सिम रखी हुई है, जिससे लोगों को छेड़ती है, तंग करती है। अगर आपको किसी रॉन्ग नंबर से मैसेज आए तो समझ जाना कि यही है। और ये इसके जुकात इकट्ठी की थी। ये वो है टॉफियाँ देख कितनी बड़ी बड़ी। ये जुकात इकट्ठी की थी, ये 2-4 इसके। और किसी ने किशमिश दी है। किशमिश नहीं दी है, ये मैंने रखे हुए हैं अब फैसल लोगों को देने के लिए। एंड हो गया। फैसल लोगों का हिस्सा रखा हुआ है ना मैंने खा के बाकी। सही फैसल किधर गया था गया।